बम बम बोले और हम लोग मुनस्यारी हेलीपैड पर आ चुके हैं। हमारा हेलीकॉप्टर आने वाला है और हम यहाँ से मुनस्यारी से हल्द्वानी अब जाएंगे। आपको दिखाते हैं हेलीकॉप्टर की राइड, देखिए। और बस ये भी उड़ने वाला है और उड़ चुका है। देखिए हमको नज़ारे मुनस्यारी के। मुनस्यारी बहुत अच्छा ही प्लेस है घूमने के लिए, सभी लोग वहाँ घूमें, बड़ा बेहतरीन प्लेस है।